Welcome to my channel. Here we learn about chiropractic procedures from various famous chiropractors around the world. Please make sure to check out the links and explore their channel. Thank you so much for watching the video. Make sure to subscribe to channel and press the bell icon for notifications when I upload a new video. और बस वो यही प्रॉब्लम है बट आई डोंट हैव फ्रोजन शोल्डर नहीं है मैं ठीक आ रही हूँ ओके बट ये है कि कभी कभार इसमें दर्द हो जाता है ओके हाँ फेस डाउन स्पेक्स निकाल दीजिए ये पेन है यहाँ पे ये अच्छा अब ये वाला यहाँ पे नो ये दिस वन एंड व्हाट अबाउट दिस वन यहाँ तो है स्टिफनेस नहीं फील होता है ये ऐसे रिलीफ मिल रहा होगा आपको दबाने से हाँ पेन नहीं है ठीक है Ouch. 1 2 3 4 लूज छोड़िए पैरों को लूज छोड़िए इस पैर में ज़्यादा दिक्कत है मेरी साइड करवट लीजिए इस साइड करवट लो उल्टा लेटिए उल्टा लेटिए ओके जी नीज फ्री हो गए आपके देखिए चेक करो ये बस हो गया आइए चेयर पे बैठेंगे आउच थोड़ा सा उठेंगे प्लीज आइए खड़े होंगे बालों को पकड़ लीजिए तो अब मेरे ऊपर हाथ पे हाथ रखिए ऐसे फंसा के
फिंगर्स फंसा के। देखिए अब शोल्डर आपका खुला है, थोड़ा सा खुला है। बस हो गया, देखिए इजी। मेरे को डर ही लग रहा है। लूज छोड़िए। एक सेकेंड, एक सेकेंड। कैसा फील हो रहा है? हाँ, अच्छा फील हो रहा है। जो शोल्डर ब्लेड में जो ब्लॉकेज था वो खुला है कुछ? बहुत फर्क। ऐसे देखिए पूरा करके, ठीक है। नहीं, बट ऐसा करने में मुझे पहले भी दर्द नहीं था, बट ये था यहाँ पर, ये था। अभी इजी हुआ है कुछ ऐसा लगा कि यहाँ कुछ फंसा हुआ था। बहुत रिलैक्स। Do not forget to subscribe the channel and press the bell icon to receive notifications about my latest videos. Thanks for watching and see you with a new video soon.